बिग फैन यार। अरे भाई मैं बोला ड्यूक तो पर देखा था। हाँ। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो भाई लोग आज हम लोग जा रहे हैं एग्जॉस्ट चेक करने अपनी ड्यूक 250 के लिए। एक दो एग्जॉस्ट मेरे को पसंद आया है और भाई के पास और भी ऑप्शन है, तो बाकी वहाँ जाके देखते हैं, साउंड चेक करते हैं। बाकी आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना आप लोग कि कौन सा एग्जॉस्ट पसंद है, आप लोगों को कौन सा एग्जॉस्ट का साउंड अच्छा लग रहा है। जो भी रहेगा, जैसा भी जितना हो सके उतना आप लोग कमेंट करके बताना, तो मैं वही एग्जॉस्ट लगाऊंगा। अभी सिर्फ चेक करने जा रहा हूँ मैं। बाकी एक दो जो पसंद है मेरे को देखते हैं, बाकी साउंड सुन के। तो भाई लोग हम लोग जा रहे हैं MG रोड। जो रायपुर से है उनको तो पता होगा MG रोड क्या है। बाकी आप लोग अगर रायपुर से नहीं तो आप लोग को पता चल जाएगा वहाँ जाके MG रोड क्या होता है, मतलब क्या है MG रोड, क्या होता है नहीं। तो बाकी बने रहो ब्लॉग में और आप लोग बताना कि आप लोगों को कौन सा साउंड अच्छा लगा, अपन वही एग्जॉस्ट लगा लेंगे। अभी सिर्फ बाइक पर हम लोग चेक करने जा रहे हैं एग्जॉस्ट कौन से बाइक पर वैरायटी है। बहुत सारी वैरायटी है। भाई मेरे को 2 दिन से बोल रहे हैं, डिले हो जा रहा है। बाकी आप लोग कमेंट करके बताना कि कौन सा एग्जॉस्ट अच्छा लगा। भाई प्लीज़ भाई कमेंट करके बता देना आप लोग कि आप लोग को ये वाला एग्जॉस्ट अच्छा लगा, तो मैं वही एग्जॉस्ट लगाऊंगा, पक्का, प्रॉमिस। अच्छा ये भाई है हमारे मैकेनिक। बिग फैन यार। अरे भाई क्या बोलते हैं, बढ़िया फॉलो भी करता हूँ ना यार। अरे सही में मैं एग्जॉस्ट चेक करने आया था भाई, फिक्स कराने गए थे, सब पूरा स्क्रैच आ गया था। ऐसे मतलब मैं देखा ना, मैं बोला ड्यूक तो पर देखा था हाँ। ऐसा करके, फिर यहाँ पे देखा ना रिस्की रानर करके और बोल के अपने भाई है देखो, ये लेके आया हूँ मैं लड़के का, अच्छे से टाइप फिट हो जाए, समझ गए। तो मैं बोला इसको भी लेके चलता हूँ एक बार, लेना पता। मैं बोला आपके बार मेंशन ही मारा था 250 में, वो उसका था अपना। भाई मैं बता रहा हूँ ना, इतना सारा ना मेंशन और फॉलो आता है। कई लोग क्या बोलते हैं भाई यार देख, हाँ ये वही है, ब्लैक कलर है। अच्छा सिल्वर वाले का। तो भाई ये कुछ इस टाइप का भाई एक सब लेके आया है। इसको ना ऐसा फिटिंग नहीं बना, समझा? तो ऐसा नहीं लगेगा, पाइप अपन ये कटिंग करके ना कुछ ऐसा पॉकेट से बनाएंगे। तो भाई लोग हुआ कुछ ऐसा कि मैं इतना सारा वीडियो रिकॉर्ड किया हूँ, मेरा पूरा वीडियो मालूम नहीं कैसा एरर हो गया। मैं भाई क्या बताऊँ, दिमाग पूरा ख़राब हो गया मेरा। मैंने 4-5 एग्जॉस्ट वहाँ पे मतलब साउंड उसका सुना मैंने, और उसके बाद फिर अभी घर आके देख रहा हूँ तो साला वीडियो पूरा एरर हो गया। क्या भाई, पूरा दिमाग ख़राब हो गया, क्या बताऊँ। चलो मैं नेक्स्ट वीडियो जल्द से जल्द अपलोड करूँगा, उसमें पूरा आपको। तो भाई लोग मैं कोशिश करूँगा कि जल्द से जल्द एक वीडियो बनाऊँ या फिर डायरेक्ट एक तो एग्जॉस्ट लगा के आप लोगों को साउंड सुनाऊँ। तब तक के लिए बने रहना व्लॉग पे। टाटा बाय बाय।